एक विशाल और हरे भरे जंगल में, जहां ऊंचे ऊंचे पेड़ थे और एक शांत नदी बहती थी, वहां एक शरारती और थोड़ा घमंडी छोटू बंदर रहता था। छोटू बंदर को अपनी फुर्ती पर बहुत गर्व था और वह अक्सर दूसरे जानवरों को चिढ़ाता था। उसी जंगल में एक बुद्धिमान कालू कौवा भी था, जो पेड़ों पर बैठकर सब कुछ ध्यान से देखता था। और एक विशालकाय, दयालु मोटा हाथी भी था, जो अपनी ताकत के लिए जाना जाता था। एक दिन जंगल में एक बड़ा मेला लगा और मेले में एक प्रतियोगिता थी, सबसे मीठा फल लाने की। यह फल एक बहुत ऊंचे पेड़ पर लगा था, जो एक गहरी खाई के पार था। छोटू बंदर बहुत उत्साहित हुआ। यह तो मेरे लिए बच्चों का खेल है। मैं अपनी तेजी और फुर्ती से झट से फल ले आऊंगा। उसने कालू कौवा और मोटा हाथी का मजाक उड़ाया। तुम तो वहां तक पहुंच भी नहीं पाओगे। छोटू बंदर तेजी से भागा और पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करने लगा, लेकिन खाई इतनी गहरी थी कि वह उसे पार नहीं कर पा रहा था। वह निराश होकर खाई के किनारे बैठ गया। कालू कौवा, जो ऊपर से सब देख रहा था, नीचे आया। उसने छोटू बंदर को परेशान देखा। कालू कौवा ने कहा, छोटू बंदर, घमंड और तेजी हमेशा काम नहीं आते। तुम्हें मदद की जरूरत है। तभी मोटा हाथी अपनी धीमी चाल से वहां पहुंचा। उसने देखा कि छोटू बंदर फंस गया है। मोटा हाथी ने कहा, हम मिलकर इस खाई को पार कर सकते हैं। कालू कौवा ने मोटा हाथी से कहा, मोटा हाथी, तुम अपनी सूंड से उस पेड़ की सबसे मजबूत डाल को पकड़ो, जो खाई के उस पार है। छोटू बंदर, तुम मेरी पीठ पर चढ़ो और जब मोटा हाथी सूंड फैलाए तो तुम उस पर से कूदकर डाल तक पहुंच जाना। छोटू बंदर और मोटा हाथी दोनों ने कालू कौवा की बात मानी। मोटा हाथी ने अपनी लंबी और मजबूत सूंड को खाई के उस पार तक फैला दिया। छोटू बंदर कालू कौवा की पीठ पर चढ़ा और फिर फुर्ती से मोटा हाथी की सूंड पर से कूदकर डाल तक पहुंच गया। उसने मीठा फल तोड़ लिया और वापस आ गया। सब ने मिलकर मीठे फल का मजा लिया। छोटू बंदर को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने कालू कौवा और मोटा हाथी को धन्यवाद दिया। छोटू बंदर ने कहा, मुझे माफ कर दो। मैंने अपने घमंड में तुम सबको कम समझा। आज मुझे समझ आया कि असली ताकत सिर्फ एक में नहीं, बल्कि हम सब की एकता और दोस्ती में है। उस दिन के बाद छोटू बंदर पहले जैसा घमंडी नहीं रहा। वह कालू कौवा और मोटा हाथी का बहुत सम्मान करता था। जंगल में सभी जानवर अब मिलजुल कर रहने लगे और समझ गए कि दोस्ती और सहयोग ही सबसे बड़ा धन है।